शर्मा और ये मेरी ब्रदर सत्यवती शर्मा। इनकी काफ़ी तबीयत खराब थी, अस्थमा है इनको। हम लालपुर पे रहते हैं, तो हमें यहाँ सर्वोदय में हमने इनको एडमिट करवाया और आयु हेल्थ वालों ने हमारी बहुत हेल्प की। बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया उन लोगों ने। बहुत हेल्पफुल लोग हैं। मोनिका जी और विशारद जी, दोनों बहुत हेल्पफुल हैं। बहुत अच्छे लोग हैं जिन्होंने हमें इतना अच्छा गाइड किया। तो मैं आगे भी ना अपने जो रिलेटिव है उनको रिकमेंडेशन दूँगी कि आप जाएँ और उन दोनों को देखें, बात करें। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आयु हेल्थ वालों की।